बसिक्लामान असल सलीम अवान हूँ मैं व्यवर्स और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं मेरे इस वीडियो को आप फेसबुक पेज पर भी मुलाजा करते हैं जमनी इलेक्शन ही इस भी वीडियो कांवान है पहले भी तीन चार वीडियोज़ इसी टॉपिक पर हो चुकी हैं आज की वीडियो का जॉपिक है वो पी पी नाइन्टी तहसील दरिया ख़ान के ज़मनी एलेक्शन का है हमने असल में ज़िक्र करना है कि कौन सी मेन जो आ, मतलब सियासी शख्सियात हैं वो कौन और किस के साथ हैं लेकिन इसको वाजे करने के लिए थोड़ा सा हम पीछे जाएंगे और 2018 का थोड़ा सा डिस्कस आ, जो अपना डेटा है वो आपसे डिस्कस करेंगे 2018 में जब आम इंतबात हुए तो आपको पता है कि डिस्ट्रिक्ट भक्कर में दो सियासी ग्रुप्स हैं दो सियासी ताकतें हैं जो आपस में बदले होती हैं अवामी नवानी महाज है और अवी ख़िदमत महाज है, ये दो ग्रुप हैं जो मतलब अपने जो हम हमनवाह हैं उन्हें इकट्ठा करते हैं और इलेक्शन लड़ते हैं अगर हम 2018 के इलेक्शन की बात करें 2018 के इलेक्शन का जिक्र करें तो आप ये जानेंगे कि 2018 में भक्कर की आवाम ने कहें कि फिफ्टी फिफ्टी किया था यानी आधी सीटें जो हैं वो अवामी खिदमत महाज को दी और आधी सीटें अवामी नवानी महाज को दीं ज़िला बकर में कौमी असम्बली की दो सीटें हैं जो भक्कर और मनकेरा की तहसीलों पर मुश्तमल हैं मतलब एक सीट भक्कर और मनकेरा की नशत पर तहसीलों पर मुश्तम है जबकि दूसरी जो कौमी असम्बली की सीट है वो दरिया ख़ान और क्रूर कोट पर मुहित है उसका अत्याा करती है अब अब देखें तो भक्कर से हम शुरू करते हैं तो भक्कर की जो कौमी असम्बली की नशस्त थी दो हज़ार अठारह में दो हज़ार अठारह के इलेक्शन के रिज़ल्ट में वो डॉक्टर अफल खान ढांडला ने जीती ठीक है अब हम अगर सूबाई की चूँकि तीन उधर और तीन उधर ऐसे नशस्तें हैं एक सूबाई की दो सूबाई की एक कौमी की एक सीट के नीचे दो सूबाई की मतलब विंग आ रही हैं और इसी तरह भक्कर में और इसी तरह कोट और दरिया खान में भी भक्कर की हम बात करें कि डॉक्टर डॉक्टर अफल खान ढांडला जीते थे कौमी असम्बली की नश्त तो उनके जो सूबाई विंग हैं आमिर आमिर शाहानी वो जीते थे इसम्बली की नशस्त इसी तरह उनका जो दूसरा शबाई विंग बनता है मनकेरा तहसील पर मुश्तमिल है मलिक गजनफर छीना वो जिनश जीते थे इस तरह कह लें कि भक्कर और मनकेरा जो थी, की जो तहसीलें थीं दो हज़ार अठारह के इलेक्शन में अवामी खिदमत महाज के पास थी इसी तरह अब हम दरिया खान और क्लू की तरफ आएँ तो यहाँ पर जो कौमी इसम्बली की नशस्त थी एन स्तानबे सना मस्खल वो जीते थे और जो उनके सूबाई विंग थे उसमें सैद अकबर खान नवानी जो सीनियर सियासतदान हैं और अवमी खिदमत महाज के अहम रहनुमा अवामी नवानी महाज के अहम अहम रहनुमा हैं जो दूसरी कौमी सबाई इसम्बली की सीट पर है वह है क्रूर कोट की तो अमीर मोहम्मद खान वो भी अवामी नवानी महाज का हिस्सा थे अवामी नवानी इतिहाद का हिस्सा थे और वो जिन नशस्त जीतते थे इस तरह आपने देखा कि भक्कर की अवाम ने आ, कहले के सियासत को दो हिस्सों में तकसीम किया और टोटल छः नशस्तों में से दो कौमी की नशस्तें और चार सूबाई की नशस्तें टोटल छः नशस्तों में से तीन नशस्तें थीं असम्बली की जो अवामी नवानी महाज के पास या इतिहाद के पास थी उनमें सनाउल खान मस्ती खैल अमीर मोहम्मद खान और सईद अकबर खान नवानी जबकि अवामी खिदमत महाज भक्कर और कलूरकोट की उन्होंने सीटें जीती थी ढांडला साहब डॉक्टर सर ढांडला साहब और आमिर हयात शहानी आमिर इनायत शाहनी और मलिक गजनफर चीना ये सिचुएशन थी दो हज़ार अठारह इलेक्शन की अब अगर हम बात करें तो जो अवामी खिदमत महाज के मतलब तो लोग हैं वो तो बाहर इकट्ठे हैं उनमें किसी टाइप की कोई दरार सियासी या सियासी नहीं हुई है लेकिन दरिया खान और क्रूट कोट की नशस्तों की बात करें तो यहाँ पर इख्लाफा तो काफ़ी टाइम से देखे जा रहे थे कि सल वस्ती खैल जो हैं वो अवामी नवानी महाज के साथ नहीं चल पा रहे थे बल्कि इससे पहले भी देखें जब मेरा ख्याल है कि अब मैं एग्जैक्ट टाइम नहीं याद कर पा रहा हूँ सलामस्ती खैल इससे पहले भी एक दिन और छोड़ के दो हज़ार अठारह से एक दिन ओर छोड़ के जब अवामी नवानी महाज के साथ इलेक्शन को के कोलिब्रेशन में इतिहाद में इलेक्शन लड़े थे और दरिया ख़ान की कौमी की सीट और कोट की शूबाई इसम्बली की सीट से वो जीते थे तो जो भी इख्लाफा थे उस वक्त भी इस खान मस्ती ख़ैल आवामी नवानी महाज से अलग हो गए थे कुछ टाइम पहले की बात करूँ तो एक अवामी नवानी महाज का ये भी था कि अवामी नवा महाज के तीन लोगों में थे पूरे का पूरा ज़िला उनके इतिहाद में था रशीद अकबर खान इसम्बली में थे सईद अकबर खान इसम्बली में थे हमीद अकबर खान ज़िला नाजिम थे मरहूम हफीर खान नवानी वो भी इसम्बली में थे और बाकी भी जितनी शस्त थी वो अवामी नवानी महाज के पास थी लेकिन अब देखा जाए तो दो हज़ार अठारह के इलेक्शन के बाद जो सियासी तोड़ जोड़ जोड़ तोड़ हुई है टूट फूट हुई है तो उसके बाद देखिए कि सना मसी खैल और अमीर मोहम्मद खान साथ थे सैद अकबर खान नवानी के लेकिन तोड़ फोड़ के बाद जो इख्लाफा सामने आए और आखिर जब पंजाब में तहरीकी अदम लाई गई तो वो इख्तलाफा सामने आ गए अमीर मोहम्मद ख़ान और स्नाउला खान मस्ती खैर नवाी महाज से अलग हो गए तो एक अवामी नवानी महाज का वाहद नुमाइंदा सैद अकबर खान नवानी थे जो असम्बली में थे वो भी अपनी सीट हुए तो इस वक्त ज़िले की सियासत में कहले कि असम्बली में अवामी नवानी महाज की नुमाइंदगी नहीं है ये डिस्कशन थी पिछले इलेक्शन को लेके आज की वीडियो तो मुख्तसर थी जो आज का था लेकिन चूँकि उसान को समझने के लिए उस डिस्कशन को समझने के लिए थोड़ा सा पीछे जाने लाजमी था तो ज़्यादा हिस्सा उधर डिस्कस हो गया अब हम देखते हैं कि पी पी नवे का जो इलेक्शन है ज़मनी इंतखबा का जो मतलब यहाँ पे आ, मैदान सजा हुआ है उसमें आप समझते हैं कि ये बहुत अहम इलेक्शन है ख़ुद अवामी नमाज अवामी नवानी महाज के लिए भी अहम इलेक्शन है अवामी खिदमत महाज के लिए भी अहम इलेक्शन है और हकूमती सतह पर तो आप जानते हैं कि जैसे मैंने कहा था कि यह हकूमत की बहाली और हकूमती बरकरारी की जंग है तो उसकी सतह पर भी ये इंतहाई अहम इलेक्शन है लेकिन अब देखिए तो असम्बली की अगर हम असम्बली मेबरान की बात करें तो इस वक्त कह लें किला मस्ती खैल अमिर उम्मद ख़ान आमिर हयात आमिर इनायत शहानी मलिकजर शीना इन लोगों की हमदर्दियाँ पीटीआई के उम्मीदवार के साथ हैं इरफान खान न्याजी के साथ इनकी हमदर्दियाँ हैं और जो आखिर में एक मेंबर असम्बली भेजते हैं कौमी असम्बली के डॉक्टर सुलखान ठांडला उनकी आ, मतलब ख़ानदान की फिगर्स मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा कि हम न्यूट्रल हैं तो न्यूट्रल तो आप समझते हैं कि कोई नहीं होता लेकिन बहरहाल जो भी मामलत चल रहे हैं वो मुस्लिम लीग में हैं वो पी टी आई में हैंउल खान सॉरी अब्दुलमजीद खान खनान ख़ैल वो दो चार रोज़ दो रोज़ पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा था कि डॉक्टर सर खान ढांडला वो हमारा हिस्सा नहीं है मुस्लिम लीग का हिस्सा नहीं है वो पी टी आई का हिस्सा हैं वो पी टी आई के मेंबर हैं नहीं मालूम क्या है उनका मतलब क्या प्लान है क्या उनकी स्ट्रेटजी है वो वही जानते हैं और वो क्यों खामोश हैं पी पी नाइन्टी की इस, आ, इस खेल में इस इलेक्शन में ये वो इलेक्शन कि अगरचे एक हल्के का इलेक्शन है लेकिन पूरा ज़िला इस इलेक्शन को लड़ रहा है जब आवा नवानी महाज का मैं थोड़ा सा जिक्र करना भूल गया ये तमाम जो एम एल एज़ मतलब इस वक्त तो असम्बली में हैं उन तमाम की हमदर्दियाँ जो पी टी आई के उम्मीदवार इरफान अल्ला खान रियाजी के साथ हैं भक्कर दरिया खान से दरिया खान और क्रूर कोट से जो रनर अप थे दो हज़ार अठारह के मतलब जो पाकिस्तान लग के जिली सदर हैं अब्दुल मजीद खान खनान ख़ैर वो उन्होंने बायदा तौर पर ऐलान किया हुआ है और वो कंपनी अपनी सियासी पार्टी की पॉलीसी के मुताबिक सद अकबर खान नवानी के साथ हैं नजीन अपडेट्स आती रहेंगी कोशा के रोज़ाना की बुनियाद पर इलेक्शन से मतलब जो भी अपडेट आएँ जो भी कुछ ऐसी बात हो जो आप तक पहुँचाने की हो तो रोज़ की रोज़ाता अब तक पहुँचानी पहुँचाई जाती रहे अलक